जो अगर तुम उसे दिल बोल लो तो मेरे मुंह को तो गांड बोल लेगी। अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज? किसी ने छुआ नहीं, उस पर किसी ने तीर मारा, वो भी मोटे वाला। अरे कहना क्या चाहते हो? भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? नहीं।